तो ये हैं मेरे पैरट्स। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी वीडियो शेयर करूं तो आप लोग मेरा एक काम करें, आप बस मुझे सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं ऐसी वीडियोस लाता जाऊं। इससे मेरी हेल्प हो जाएगी और मैं नई पैरट्स की, एनिमल्स की, गोट्स की, सब की वीडियोस बना सकता हूं, और जैसे चिकन्स की भी, सब की। तो आप मुझे सब्सक्राइब करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा चैनल है, चैनल का नाम है फ़र्रुख खान 4744।